أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأزواجه وذرياته وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد بزرگان محترم اس سے پہلی مجلس کے اندر آپ حضرات کے سامنے یہ عرض کیا گیا تھا کہ دین اسلام ایک مکمل دین جامع ترین دین اللہ نے اس کا اعلان بھی قرآن میں کیا الیوم اکملت دینکم میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا دین اسلام مکمل ہے جامع ہے جس میں بے شمار شعبے دوسری بات یہ عرض کی گئی تھی کہ دین اسلام ایک معقول مذہب ہے ایسا نہیں کہ اس کے اندر کچھ باتیں اور چیزیں ایسی ہوں جو خلاف عقل ہوں دین اسلام معقول ہے عقل میں آنے والا یہ بات عرض کرتے ہوئے آپ کو یہ سمجھانے کی کوشش کی تھی کہ دین اسلام معقول ہے لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہر آدمی کے دماغ میں بھی آ جائے ہو سکتا ہے کہ کوئی چھوٹی عقل والا ہو اور چھوٹی عقل والے کے دماغ کے اندر کوئی بڑی بات نہ سمائے اور اس کی سمجھ میں نہ آئے لیکن اس طرح کچھ بے عقل لوگوں یا کم عقل لوگوں کے سمجھ میں نہ آنے سے یہ نہیں ثابت ہوتا کہ دین اسلام غیر معقول ہے بڑے بڑے ائمہ بڑے بڑے علماء بڑے بڑے دانشور بہت بڑے بڑے عقل مند انہوں نے دین اسلام کو پرکھا اور دیکھا اور جانچا اور بھالا اور بتایا کہ دین اسلام تو انتہائی معقول لیکن کچھ لوگوں کے دماغ میں کچھ باتیں نہیں آتی اور وہ بہت ساری باتوں میں تمیز اور فرق نہیں کر پاتے اس لیے یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بات عقل کے خلاف ہے میں نے اس کی مثال آپ کو دی تھی میں نے بتایا تھا کہ بعض چیزوں کو بعض لوگ کہتے ہیں کہ خلاف عقل ہے وہ خلاف عقل نہیں بلکہ وہ تو خلاف عادت ہوتا ہے حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا آگ نے ابراہیم علیہ السلام کو نہیں جلایا یہ قرآن میں واقعہ موجود ہے اس کو کہتے ہیں معجزہ معجزہ ایسا کام کہ دنیا میں عام طور پر نہیں ہوتا دنیا والے اس کو کر نہیں سکتے لیکن اللہ کر کے دکھا دیتے ہیں اس کو کہتے ہیں معجزہ آگ روزانہ چیزوں کو جلاتی ہے ہم جلاتے ہیں آپ جلاتے ہیں مومن جلاتے ہیں کافر جلاتے ہیں ماننے والے جلاتے ہیں غیر ماننے والے جلاتے ہیں آگ جلانے کا کام کرتی ہے آگ اس لیے جلانے کا کام کرتی ہے کہ اللہ نے آگ کے اندر یہ تاثیر رکھی ہے کہ وہ جلایا کرے لیکن اگر خدا خود اس کے اندر سے یہ بات چھین لے اور جلانے کی قوت کو سلب کر لے تو پھر آگ نہیں جلائے گی اس میں عقل کے خلاف کون سی بات ہے لیکن بعض لوگ کہتے ہیں کہ ہماری عقل میں نہیں آتا کہ ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو آگ نے ان کو کیوں نہیں جلایا اس کا جواب یہ ہے کہ اللہ نے آگ کے اندر سے تاثیر کو سلب کر لیا
اسی طریقے پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ کہ آپ آسمانوں پر تشریف لے گئے, آسمانوں کی سیر کی, وہاں کے حالات کو دیکھا, جنت اور دوزخ کا مشاہدہ کیا اور پھر واپس تشریف لے آئے. لوگ کہتے ہیں ہماری عقل میں نہیں آتا. بھائی کیا عقل میں نہیں آتا؟ بعض لوگ کہتے ہیں یہ عقل میں نہیں آتا کہ اتنا لمبا چوڑا سفر بہت محدود وقت کے اندر کیسا کر لیا. وقت تھوڑا, ایک رات کا کچھ حصہ, اور اس کے اندر اتنا لمبا چوڑا سفر کہ آسمانوں پر چلے گئے, ساتوں آسمانوں کی سیر کر لی, جنت اور دوزخ کو دیکھ لیا, اور پھر اس سے اوپر بھی جہاں تک اللہ نے چاہا وہاں تک تشریف لے گئے, اور پھر اللہ سے ملاقات ہوئی. یہ ساری باتیں ہوئی اور رات کے ایک تھوڑے سے وقفے کے اندر ہو گئی. لوگ کہتے ہیں ہماری عقل میں نہیں آتا کیسا ہو گیا. میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ اگر پلین کے وجود سے پہلے, جب پلین پیدا ہی نہیں ہوئی, اس کی ایجاد ہی نہیں ہوئی تھی, اس زمانے میں اگر کسی آدمی کو یہ کہا جاتا کہ بھائی ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ فجر کی نماز انڈیا کے اندر پڑھیں, بنگلور کے اندر پڑھیں, اور ظہر کی نماز آپ جدہ کے اندر پڑھیں, تو لوگوں کی عقل میں شاید نہ آتا. لوگ کہتے کیسا ہو سکتا ہے کہ ہم یہاں فجر پڑھیں اور ظہر کی نماز جا کر جدہ میں پڑھیں, اتنا لمبا چوڑا فاصلہ, یہ کیسے طے ہو سکتا ہے اور کیسا ہو سکتا ہے؟ لوگوں کے ذہن میں سوال آتا. لیکن آج آپ خود دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر فجر پڑھنے والے ظہر کی نماز سعودی عربیہ میں پڑھتے ہیں, یہاں پر فجر کی نماز پڑھنے والے بہت سارے لوگ امریکہ کو جاتے ہیں اور وہاں پر عشاء کی نماز پڑھ لیتے ہیں. یہ جو اتنا لمبا چوڑا فاصلہ جو پہلے زمانوں میں مہینوں مہینوں میں طے ہوتا تھا, آج گھنٹوں کے اندر طے ہو رہا ہے. جب اللہ نے ہم کو اور آپ کو اتنی لیاقت اور صلاحیت, اور سائنسدانوں کو اتنی عقل و تمیز, اور ان کے اندر ایسا ایک کمال عطا کر دیا کہ وہ ایسی چیزوں کو ایجاد کر سکتے ہیں, اور اس کے ذریعے سے یہاں سے وہاں تک کا اتنا لمبا چوڑا فاصلہ بہت مختصر سے وقت کے اندر طے کیا جا سکتا ہے, تو جو خدا کے پلینوں کے بنانے والوں کو بنانے والا ہے, سائنسدانوں کو پیدا کرنے والا ہے, ان کو عقل دینے والا ہے, ان کے اندر یہ لیاقت پیدا کرنے والا ہے, وہ خدا اپنے نبی کو بغیر کسی واسطے کے خود ہی اڑا کے لے جائے اور آسمانوں کی سیر کرا کے لا کے چھوڑ دے, تو آپ کو تعجب کی کیا بات ہے؟ یہ کوئی خلاف عقل نہیں, ورنہ تو آپ کہیے کہ پلین کا اڑنا بھی خلاف عقل ہے. اس لیے کہ آج سے 100 برس 150 برس پہلے تو اس کا وجود نہیں تھا. اب 100 برس 150 برس پہلے جو پلین تھی نہیں, تو اس زمانے کے لوگوں کے ذہن کے اندر یہ بات آ ہی نہیں سکتی تھی. اگر ان کے ذہنوں میں یہ بات کا نام خلاف عقل ہونے کی دلیل ہے, تو پھر آج آپ کیسے اڑ رہے ہیں؟ معلوم ہوا یہ خلاف عادت تھا, خلاف عقل نہیں تھا. یہ خلاف عقل نہیں, خلاف عادت ہے. یعنی عام طور پر اس زمانے میں ایسا نہیں ہوا کرتا تھا. بہت سارے لوگ ان دونوں کے درمیان میں فرق نہیں کرتے, ایک ہوتا ہے خلاف عادت اور ایک ہوتا ہے خلاف عقل. خلاف عادت عموماً نہیں ہوا کرتا, اور خلاف عقل وہ ہے جو کبھی نہیں ہو سکتا. میں نے ابھی طلبہ کو بتایا تھا کل پرسوں دو دن پہلے, سائنسدان یہ فلاسفہ اور منطقی یہ حضرات یہ بتاتے ہیں کہ دنیا میں صرف 4 باتیں ایسی ہیں جو ناممکن ہیں. کتنی باتیں؟ 4 باتیں جو کبھی نہیں ہو سکتی, وہ خلاف عقل ہے. باقی ان 4 چیزوں کے علاوہ جو کچھ بھی ہیں وہ سب کچھ ہو سکتا ہے.
वो क्या चार बातें हैं? हो सकता है बहुत सारे लोगों को समझ में आए, इसलिए कि ये मंतकियों की बातें हैं, फलसफियों की बातें हैं। मंतकी और फलसफियों की बातें भी बहुत सारे लोगों की अकल में नहीं आती, लेकिन लोग उनको मानते हैं। साइंसदानों की बहुत सी बातें लोगों की अकल में नहीं आती, लेकिन उसके बावजूद मानते हैं। आप बताओ मुझे कि आपको ये कौन सा समझ में आ जा रहा है? हर आदमी को जो यहां बैठा हुआ है कि जो है इतनी सी चिप के अंदर मोबाइल की हजारों हजार चीजें भरी हुई। कितनी होती है भाई चिप? एक इंच के बराबर भी। और उसकी जो ये होती है यानी जखामत, वो तो देखिए कितनी पतली सी होती है। इतनी पतली चिप के अंदर आप पता नहीं क्या क्या भर के रखते हैं। उसके अंदर किताबें भर दो, उसके अंदर वीडियोस भर दो, उसके अंदर आप जो कुछ मवाद चाहे भर दो, इतना सारा मवाद। इसी तरह कंप्यूटर को ले लीजिए, ये आपका जो है लैपटॉप ले लीजिए, इसके अंदर जो चीज होती है जिसको कहते हैं हार्ड डिस्क, उसके अंदर पता नहीं क्या क्या भर के रखा जाता है। कितने सॉफ्टवेयर उसके अंदर भर के रखे जाते हैं, कितनी किताबें उसके अंदर भरी हुई होती है। मेरे पास भी मौजूद है, मैं भी इस्तेमाल करता हूं, लाखों किताबें मेरे पास मौजूद है। अगर उन लाखों किताबों को किताबी शक्ल के अंदर रखना चाहे तो ये पूरे का पूरा हाल नाकाम हो जाएगा, नाकाफी हो जाएगा। यानी इतने बड़े हाल के अंदर वो किताबें नहीं आ सकती, लेकिन मैं तो उसे हाथ में लिए फिरता रहता हूं। क्या अकल में आ रहा है? हर आदमी की अकल में हो सकता है, कुछ लोगों की अकल में आ रहा हो जो साइंस पढ़ते हैं, टेक्नोलॉजी पढ़ते हैं, उसके उलूम को पढ़ते हैं, उसकी तहकीक को पढ़ते हैं, उनकी अकल में आता होगा। वो आपको समझाने की भी कोशिश करेंगे, लेकिन वो समझाने भी बैठेंगे तो आपकी समझ में नहीं आएगा कि भाई इतनी सी चिप के अंदर इतना सारा कहां से आ गया, और इतनी सी हार्ड डिस्क के अंदर इतनी लाखों किताबें कहां से संभाल गई। लेकिन आज सब कुछ हो रहा है, क्यों? इसलिए कि खिलाफ अकल नहीं है, ये होने वाली चीज ही थी, अनहोनी चीज न थी। अल्लाह ने किसी जमाने में इसे पैदा नहीं किया था, बाद में अल्लाह ने इसको वजूद अता कर दिया। अब दुनिया के अंदर ये जारी वो सारी है। अगर आज कोई कहता है कंप्यूटर मेरे दिमाग में नहीं आता, उसे कहेंगे कि जी हां, आपका दिमाग बहुत छोटा है इसलिए नहीं आता। अगर कोई कहे मुझे मोबाइल समझ में नहीं आता, वाकई नहीं समझ में आता। बहुत से लोग केवल मोबाइल को नहीं समझ सकते कि भाई इतनी सी चीज के अंदर दुनिया सारी कैसे भर दी गई है। यहां आप बैठो, इंटरनेट का सिलसिला है, यहां बैठकर आप अमेरिका को देख लो, यहां बैठकर आप जर्मनी को देख लो, यहां बैठकर आप कहीं की न्यूज सुन लो। क्या पहले जमाने में ऐसा होता था? पहले जमाने में अगर एक जगह की न्यूज दूसरी जगह आनी होती तो महीने नहीं साल हो जाते। अमेरिका में क्या हो रहा है इंडिया वालों को खबर ही। बल्कि आपको यह भी तो मालूम है कि बहुत साल पहले तो दुनिया वालों को पता ही नहीं था कि अमेरिका मौजूद है, और अमेरिका वालों को पता नहीं था कि एशिया मौजूद है, पता ही नहीं था। वहां पर अल्लाह ने इतनी बड़ी कायनात पैदा कर रखे, वहां पर इतना बड़ा सिलसिला मौजूद है, और यहां पर इतनी बड़ी आबादी मौजूद। लेकिन इधर की एशिया की आबादी को अमेरिका के वजूद की खबर तक न थी, कोई जानता ही नहीं था कि दुनिया के अंदर कोई अमेरिका नाम का मुल्क मौजूद है। इत्तेफाक से पता चल गया एक वाकये की वजह से जिसको लोग जानते हैं। तो भाइयों, ऐसा हाल था कि इतना बड़ा मुल्क होने के बावजूद वहां की कोई खबर यहां नहीं पहुंच पाती थी, लेकिन आज तो हाल यह है कि मिनटों सेकंडों के अंदर पूरी दुनिया के अंदर आप बात पहुंचा सकते हैं।
अमेरिका में अब क्या हो रहा है यहां बैठे बैठे देख लो, इंडिया में क्या हो रहा है पूरे मुल्कों में उसकी खबर चली जा रही है, सऊदी अरेबिया में क्या हो रहा है मिनटों के अंदर यहां पता चल जा रहा है। क्या यह पहले होता था? नहीं होता था। उस जमाने में अगर आप लोगों को यह बताते तो लोग कहते कि भाई ऐसा हो ही नहीं सकता। क्यों कहते? इसे कि अकल छोटी थी। यहीं से समझ लीजिए, जो लोग इस तरह की बातें कुरान और हदीस में आई है तो उनके बारे में कहते हमारी अकल नहीं मानती, वो छोटी अकल वाले हैं। अंबिया बहुत बड़ी अकल वाले हैं, उलमा बहुत बड़ी अकल वाले हैं, मशायख बहुत बड़ी अकल वाले हैं। वो कहते हैं कि क्यों नहीं हो सकता, सब कुछ हो सकता है, अल्लाह यहां से आसमानों तक नबी को ले जाए नामुमकिन नहीं है, आसमानों के अंदर ले जाए नामुमकिन नहीं है, जन्नत और दोजख दिखाए नामुमकिन नहीं है, ये सब मुमकिन है। इसी तरह आग न जलाए ये मुमकिन है, और अगर ना जलाने वाली चीज किसी को जला डाले अल्लाह के हुक्म से ये भी हो सकता है। अगर इब्राहिम अलैहिस्सलाम छुरी चलाए और वो छुरी न काटे इस्माइल को, ऐसा हो सकता है। और अगर बगैर छुरी चलाए किसी का गला अल्लाह काट देना चाहे ये भी हो सकता है। उलमा कहते हैं, औलिया अल्लाह कहते हैं इसलिए कि उनकी अकल बड़ी है, छोटी अकल वाले कहते हैं नहीं हो सकता, हमारी अकल में नहीं आता। हम उनको कहते हैं भाई तुम्हारी अकल छोटी है इसलिए नहीं आता। जैसे कि बाज आज भी बहुत सारे लोगों को मोबाइल नहीं समझ में आता, और एरोप्लेन नहीं समझ में आती, हेलीकॉप्टर नहीं समझ में आता, और ये आपका लैपटॉप नहीं समझ में आता, इस तरह की बहुत सारी साइंसी इजादात समझ में नहीं आती, लेकिन आंखों से देखते हैं तो इनकार नहीं कर सकते इसलिए मानते हैं। और जो अहलुल्लाह होते हैं, उलमा होते हैं, उनकी अकल बहुत बड़ी होती है, वो इनको कहते हैं कि ये सब कुछ हो सकता है। मैं आपको ये बता रहा था कि फलासफा और मंतिकी लोग कहते हैं कि चार चीजें नामुमकिन है बाकी सब मुमकिन है। वो चार चीजें क्या हैं? वो कहते हैं एक चीज जो नामुमकिन है वो है तसलसल। तसलसल के माने हैं एक चीज मुसलसल चली जाए, कहीं ना ठहरे, ऐसा नहीं हो सकता, कहीं ना कहीं बात ठहरनी चाहिए। मिसाल के तौर पर हमसे सवाल हुआ कि आप कैसा पैदा हुए, आप कहते हैं मेरे मां बाप से। फिर पूछा गया आपके मां बाप कैसा पैदा हुए, कहते हैं कि उनके मां बाप से। फिर पूछा गया कि वो कैसा पैदा हुए, कहते हैं कि वो उनके मां बाप से। फिर पूछा गया वो, आप कहते उनके मां बाप से। फिर आपने पूछा वो, आपने कहा उनके मां बाप से। चलते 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 आप पहुंच गए आदम तक। कहां तक? आदम तक। उनको किसने पैदा किया? यहां गाड़ी अटक जाएगी। आप ये नहीं कह सकते कि आदम अलैहिस्सलाम के मां बाप से पैदा हुए। यहां आपको कहना पड़ेगा बस अल्लाह ने पैदा किया। हुआ कि नहीं हुआ? अब अगर आप कहें आदम उनके मां बाप से पैदा हुए, फिर वो कहे वो किससे, आपने कहा उनके मां बाप से, वो किससे, उनके मां बाप से, वो किससे, उनके मां बाप से, अरे कहीं तो गाड़ी खड़ेगी। और ये कहना पड़ेगा आपको कि वो जो पहले इंसान थे उनको अल्लाह ने पैदा किया है। अगर आप ये गाड़ी को ठहरे बगैर चलाएं, मंतिकी कहते हैं, फलासफा कहते हैं नामुमकिन है, ऐसा नहीं हो सकता, कहीं गाड़ी को ठहरा करे कहना पड़ेगा अल्लाह ने पैदा किया। चुनाचे इसमें हम कहेंगे चलते चलते कि फुलां को पैदा की, फुलां कैसा पैदा हुए, आदम से पैदा हुए। हाबिल काबिल कैसा पैदा हुए, आदम और हव्वा से पैदा हुए। आदम कैसा पैदा हुए, बस जनाब अल्लाह ने पैदा कर दिया, पैदा हुए, उनके कोई मां बाप नहीं। यह है पहली चीज। दूसरी चीज जो नामुमकिन कहलाती है, खिलाफ अकल होती है, वो है दौर। उसका नाम क्या है? दौर।
याद रख लीजिए, कभी काम आएगा। आज तो साइंस का जमाना, टेक्नोलॉजी का जमाना, ये अल्फाज आप याद कर लें, आपको फायदा होगा। दूसरी चीज है दौर। दौर क्या है? दौर का माना होता है ये चीज का पैदा होना इस पर मौकूफ हो, इसका पैदा होना इस पर मौकूफ हो। अगर आपसे पूछा जाए ये चीज कैसा पैदा हुई, आपने कहा इससे पैदा हुई। अरे वो कैसा पैदा हुई, आपने कहा इससे पैदा हुई। ऐसा हो नहीं सकता, ऐसा हो नहीं सकता। इसकी एक मिसाल जो आम मिसाल है वो ये है, मुर्गी और अंडा। मुर्गी कैसा पैदा हुई, आपने कहा अंडे से। अंडा कैसा पैदा हुआ, आपने कहा मुर्गी से। अरे भाई कहीं ना कहीं तो बात ठहरेगी, आपको कहना पड़ेगा एक पहले है उसके बाद यह सिलसिला चला है। अब तो ऐसा नजर आएगा आपको, अंडे से मुर्गी, मुर्गी से अंडा, अंडे से मुर्गी, मुर्गी से अंडा। लेकिन जब पीछे जाएंगे तो कहीं कहना पड़ेगा अल्लाह ने सबसे पहले मुर्गी को पैदा किया, या ये कहना पड़ेगा अल्लाह ने सबसे पहले अंडे को पैदा किया उसके बाद यह सिलसिला जारी कर दिया। अगर आप ऐसा ना कहकर कहें नहीं अंडे से मुर्गी पैदा हुई, मुर्गी से अंडा, अंडे से मुर्गी, मुर्गी से अंडा, तो फिर तो यह नामुमकिन है। उसका नतीजा तो निकलेगा कोई भी नहीं पैदा हुआ। इसे कि जब मुर्गी से अंडा बनता है, मुर्गी से अंडा बनता है और अंडे से मुर्गी, तो फिर न वो पैदा हुआ न वो पैदा हुआ। खुलासा हुआ कि मुर्गी का वजूद ही खत्म हो जाएगा। लिहाजा आपको कहना पड़ेगा कि एक न एक कोई पहले पैदा हुआ। इसको कहते दौर, यह भी नामुमकिन होता है। तीसरी चीज इज्तिमाए जिद्दैन, दो जिद्दों का, दो ऑपोजिट चीजों का एक चीज में एक वक्त में जमा हो जाना। इज्तिमाए जिद्दैन, जिद कहते हैं ऑपोजिट दो चीजें, मसलन रात और दिन। दिन के ऑपोजिट कौन है? रात। रात के ऑपोजिट कौन है? दिन। ये दोनों के दोनों एक वक्त में हो जाए ऐसा हो नहीं सकता। या तो दिन होगा या रात होगी, या रात होगी तो दिन ना होगा, दिन होगा तो रात नहीं। ये दोनों का इज्तिमा हो जाए ऐसा नामुमकिन है। जैसे ये नामुमकिन है कि काला और गोरा जमा हो जाए। एक साहब के बारे में आपने पूछा कि भाई वो काले हैं कि गोरे, आपने कहा गोरे और काले। लोग हंसेंगे और कहेंगे भाई गोरे भी काले भी क्या मतलब है, गोरे भी और काले भी, ऐसा तो हो नहीं सकता, गोरे होंगे या काले। इसी तरह आपने पूछा कि भाई वो मर्द है कि औरत, आपने कहा मर्द भी औरत भी। अरे मर्द है तो औरत नहीं, औरत है तो मर्द। मर्द भी हो और औरत भी हो ऐसा तो हो नहीं सकता। मुझे इस पर एक लतीफा याद आ गया। इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के पास एक आदमी आया, वो था मुखन्नस। क्या था? मुखन्नस। मुखन्नस मालूम है? उसको आम जुबान में कहते हिजड़ा। मुखन्नस आया और आकर पूछने लगा छेड़ने के लिए अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह को, हजरत आप तो बहुत बड़े आलिम है ना, मुझे जरा इस बात का जवाब दीजिए कि दुनिया में औरतें कितनी हैं और मर्द कितने हैं। हालांकि इमाम अबू हनीफा को इससे क्या ताल्लुक, वो तो फिका के इमाम थे, कुरान और हदीस के उलूम बयान करने के लिए। लेकिन बाद लोग छेड़खानी करने ऐसे सवाल उलमा से भी करते रहते हैं। आप माशाल्लाह बहुत बड़े आलिम है ना, इसलिए आप बताइए सितारे कितने हैं। अरे भाई सितारे कितने हैं नहीं है आलिम से क्या ताल्लुक। इसी तरह उसने आकर यह सवाल किया और वो था मुखन्नस और पूछने लगा कि आप बहुत बड़े आलिम हैं तो बताइए कि दुनिया में मर्द कितने हैं और औरतें कितनी हैं। तो इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह उसे जानते थे कि मुखन्नस है, तो वो दो चार मिनट खामोश रहे। उसके बाद मैं कहा दोनों का हिसाब तो लगा लिया हूं,
मर्द कितने और औरतें कितनी, लेकिन यह नहीं समझ में आ रहा है कि तुझे किसमें शुमार करो, लेकिन यह समझ में नहीं आ रहा है कि तुझे किसमें शुमार करूं, मर्द में शुमार करूं कि औरतों में शुमार करूं। तुझे मर्द में शुमार करूं तो एक शुमारा उधर बढ़ जाएगा, इधर शुमार करूं तो औरतों का शुमारा बढ़ जाएगा। बेचारा जो है मुंह दबा के चला गया। तो बहरहाल ये तो लतीफा है। मैं ये कह रहा था एक ही आदमी मर्द भी हो औरत भी हो ऐसा नहीं हो सकता, काला हो गोरा हो नहीं हो सकता, एक ही वक्त दिन भी हो रात भी हो ऐसा नहीं हो सकता। ये इज्तिमाए जिद्दैन है, यह नामुमकिन। और चौथी चीज है इर्तिफाए नकीज़ैन, यानी दोनों जिद्दों में से कोई भी मौजूद ना हो, न रात हो न दिन। किसी ने आपसे पूछा कि भाई अब दिन है या रात, आपने कहा नहीं दिन भी नहीं रात भी नहीं, हो सकता ऐसा नहीं हो सकता, इसलिए कि या तो रात है या दिन है, दिन है तो रात नहीं है, रात है तो दिन नहीं है, दोनों में से कोई एक का होना जरूरी है। तो इसी तरीके पर भाइयों जिस तरह दो जिद जमा नहीं हो सकते, दोनों जिद्दें खत्म हो जाए और कोई भी बाकी न रहे, ऐसा भी नहीं हो सकता। ये कहते हैं फलासफा और मंतिकी लोग कि दुनिया में चार चीजें ऐसी हैं जो हो नहीं सकती, नामुमकिन है, बाकी सब कुछ हो सकता है दुनिया के अंदर। साइंस के और जाए फलसफियों के हवाले से आपको बता दिया कि सब कुछ हो सकता है, तो दीन अगर हमको बता रहा है कि नबी आसमानों पर गए थे यह नामुमकिन नहीं है, इसलिए कि इसमें चार चीजों में से कोई बात भी नहीं है। अगर इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग ने न जलाया तो इसमें चार बातों में से कोई भी बात नहीं है, ऐसा होना मुमकिन है। इसलिए तमाम के तमाम मौजज़ात जो अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम के साबित हैं वह सब कुछ हो सकते हैं, इसलिए अल्लाह ने उनको करके दिखाया। बताना यह चाहता हूं कि हमारा दीन गैर माकूल नहीं है बल्कि इंतहाई माकूल। देखिए सबसे पहले इस्लाम हमें यह तालीम देता है कि खुदा का वजूद है। यह मसला तो बदीहियात में से था, लेकिन अफसोस की बात कॉलेजों की तालीम ने साइंस पढ़ने वालों की उस मनहज तालीम ने दिमागों को बिगाड़ दिया, और आज बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो साइंस पढ़ते हैं, टेक्नोलॉजी पढ़ते हैं और इसी तरीके पर दूसरे उलूम और फुलूम पढ़ते हैं, कॉलेजों की फिजाओं में पलते और पलते वो फूलते हैं, वहां पर उनका दिमाग ऐसा तैयार हो जाता है कि बहुत ही वाज़ह तरीन बातें भी उनकी अकल से दूर होती चली जा रही। कई लोगों के बारे में ऐसी खबरें मिल रही है, आज मुसलमान घराने का बच्चा, मुसलमान घराने की बच्ची कॉलेज में जाती है, यूनिवर्सिटियों में पढ़ती है, फला और फला जगह पर ये लोग जाते और पढ़ते हैं, बड़ी बड़ी डिग्रियां हासिल करते हैं, और उसके बावजूद इस पर बहस करते हैं कहां है अल्लाह, दिखाओ अल्लाह कहां है। यह हाल हो गया है आज बदीहियात का इनकार। सबसे पहले तो यह समझना है कि अल्लाह मौजूद है, इसके बेशुमार दलाल, खुद हमारा वजूद हमारे बनाने वाले की दलील है। ये जमीन, ये आसमान, ये चांद, ये सूरज, ये जमीन के खजाने, ये आसमानों के खजाने, ये हवाएं, ये रोशनियां, ये खेतियां, ये बागान, ये गल्ले, ये अनाज, ये समंदर, ये रोशनियां, ये सारी के सारी चीजें तो अल्लाह के वजूद की दलीलें हैं, और एक एक चीज भी अल्लाह के वजूद की दलील है, चूंकि अल्लाह के वजूद की दलील है, मच्छर अल्लाह के वजूद की दलील है, हाथी अल्लाह के वजूद की दलील है, इंसान अल्लाह के वजूद की दलील है, हर हर चीज, हर हर मखलूक अल्लाह के वजूद की दलील है। इसलिए इस आलम को आलम कहते हैं, आलम के माने हैं अपने खालिक को जानने का आला।
इसको देखकर अल्लाह का पता चलता है। जमीन को देखो, पता चलता है जमीन का बनाने वाला है। आसमान को देखो, पता चलता है कि आसमान का बनाने वाला मौजूद है। इन सारी मखलूकात को देखो, अल्लाह के वजूद की इनके अंदर दलीलें एक नहीं हजारों हजार दलीलें मौजूद हैं। कि आपने कभी ऐसा देखा खुद ब खुद कोई चीज हो जा रही है? आपका घर, आपने चाहा कि मेरा घर होना चाहिए, खुद ब खुद घर आके बन गया हो। ये लोग पढ़ते हैं साइंस और टेक्नोलॉजी और बहुत कुछ ये और वो, लेकिन उसके बावजूद अकल घटती चली जाती है, इल्म बढ़ता चला जाता है, अकल घटती चली जाती है, और मोटी मोटी बातें इनकी समझ में नहीं आती। और ये सवाल करते कहां है अल्लाह? अरे कहां है अल्लाह, ये देखो सारी दुनिया बता रही है, तुम्हारा वजूद बता रहा है, तुम्हारी बॉडी बता रही है, तुम्हारे अंदर की चीजें बता रही है, तुम्हारी आंख बता रही है कि कोई बनाने वाला है जिसने तुम्हारी आंखों के अंदर देखने की ताकत रखी है, तुम्हारे कान बता रहे हैं कि कोई है इन कानों का बनाने वाला जो कानों के अंदर कुव्वत समात रखने वाला है, और बनाया तो भी क्या बेहतरीन बनाया, कैसे अंदाज से बनाया, कितना प्यारा बनाया, किस कदर माकूल बनाया, कैसी हमारी जरूरियात का लिहाज करवाया। क्या ये अलंकृत हो जाने वाली मखलूक? जरा इंसान अपने जिस्म के ऊपर गौर कर ले। मैं बसा औकात कहा करता हूं, अगर खुद ब खुद हो जाता इंसान तो किसी की आंख सामने होती, किसी की पीछे होती, किसी की दाएं होती, किसी की बाएं होती, ना किसी के नीचे लग जाती, किसी के ऊपर हो जाती। यूं ही उगना है ना, यूं ही उगने वाली चीज तो कैसे भी उग जाए, लेकिन यूं ही उगने वाली ये चीजें नहीं है, ये तो बनाने वाले ने बेहतरीन अंदाज से बनाया। बहुत कुछ इसके अंदर हमारी जरूरियात का, सहूलियात का लिहाज रख के बना है। देखो अल्लाह ने हमारे चेहरे को बनाया, आंख सामने है, नाक सामने है, मुंह सामने है, दाएं बाएं कान लगा दिए हैं, दिमाग ऊपर रख दिया है, चलने के लिए पैर नीचे रख दिया है। अगर हमको उल्टा कर दिया जाता तो कैसा लगता? अगर पैर ऊपर होते और हम जो है सर से चला करते तो कैसा लगता? सोच के देख लो भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला ने कैसा बेहतरीन अंदाज से बनाया। और फिर यह भी गौर कीजिए कि यह जिस्म बनाया तो इसका हर अज़ू अपनी जगह पर फिट है। आंख सामने है, अगर आंख पीछे होती तो आपको चलने में कितनी दुश्वारी होती। आपको जानना है ऐसा आंखें हैं पीछे, कैसा चल सकता था आज? खाना खाना है, अल्लाह ने मुंह सामने बनाया, अगर मुंह को पीछे रख दिया जाता तो आपको खाने के लिए लिबाला बनाकर पीछे यूं खाना पड़ता, कैसा अच्छा लगता, किस कदर तकलीफ होती, परेशानी होती। और यह भी कहा करता हूं कि देखो जब हम खाना खाने बैठते हैं तो खाना खाते वक्त में एक जरूरत यह पड़ती है कि हम देखें कि खाने के लिए आने वाली यह चीज क्या है। बिरयानी आई है या कोई मीठा आया है या कोई और चीज आई है, रोटी है, चावल है, दाल है या और कोई चीज है, किस किस्म का खाना आया वो आप देखना चाहते हैं, या आपकी आंखें आपको बताती है मेरे सामने फुला किस्म की डिश आई। फिर दूसरी चीज ये देखनी होती है कि भाई ये खाने के काबिल भी है या नहीं है, कहीं ऐसा तो नहीं कि सड़ा हुआ हो खाना, बिरयानी हो चार दिन पहले की और उसके अंदर बदबू आ रही हो। तो उसके लिए अल्लाह ने आपको नाक दे दी कि सामने ले जाते ही नाक बता देती है कि भाई खाने के काबिल है कि नहीं है, खुशबू आ रही है आप खाने के लिए तैयार हो जाते हैं, अगर बदबू आ रही है तो आप कहते हैं भाई खाना तो खाने के काबिल नहीं है, इसमें तो बदबू आ रही है, हटाओ सामने से। तो पहले आंखों ने काम किया, फिर उसके बाद आपकी नाक ने काम किया,
और जब आपकी नाक ने आपको इजाजत दे दी, पहले तो आंखें इजाजत देती है कि ये खाना आपके लिए बेहतरीन खाना है, पलाव है, कुर्मा है, ये है और वो है, और फिर उसके बाद नाक इजाजत देती है, हाँ खुशबूदार है, खाने के काबिल है, लेकिन एक बात और बाकी रहती है, वो ये है कि खाना मुंह में रख के देखा जाए, कहीं ऐसा तो नहीं है कि ना खाने के काबिल हो, मिर्च ज्यादा हो गई हो, नमक ज्यादा हो गया हो, या और कोई इसके अंदर फर्क पड़ गया हो। इसलिए आम मुंह में रखकर देते, जीभ बता देती है कि खाना कैसा है। जब तीनों ओके कर देते हैं आपको और आपको एनओसी दे देते हैं, आंख भी एनओसी दे देती है कि खाना ठीक है, नाक भी एनओसी दे देती है कि खाना ठीक है, और फिर आपकी जुबान भी एनओसी दे देती है, तो आप अब मजे ले लेकर हलिया मरिया खाते रहते हैं, बड़ी खुशी खुशी के साथ बड़ा मजा ले लेकर आप उसको खा लेते हैं। और फिर भाइयों अंदर जाता है वो खाना, अंदर का सिस्टम अल्लाह ने कैसा बनाया, खाना अंदर गया, और पहले तो आपको मुंह के अंदर अल्लाह ने चबाने के लिए 22 दांत अता किए, 32 दांत अता किए, ये 32 दांत उसको चबाते हैं और उसको नरम करते हैं, खाने के काबिल बनाते हैं, और जो थूक आपकी जुबान में होता है वो बहुत कीमती किस्म का है, वो थूक आपके खाने में मिलता है तो हाजिमे में काम आता है, अगर वो थूक ना हो आप खाना खा भी नहीं सकते और खाना हजम भी नहीं हो सकता है। जब मुंह में रखकर चबाते हैं तो चबाते चबाते वो अंदर का नुआम उसके अंदर मिक्स होता है, मिक्स होने के बाद जब आप वो खाते हैं वो अंदर जाता है और हजम होता है, और जहां जहां जो जरूरत होती है उस जरूरत को पूरा करता है। वो खाने के अंदर से कुछ अज्जा आपके आंख को तकबीर देते हैं, उसके कुछ अज्जा आपके कान को तकबीर देते हैं, उसके कुछ अज्जा आपकी बॉडी को तकबीर देते हैं, उसके कुछ अज्जा आपके दिल को तकबीर देते हैं, उसके बाद अज्जा आपके खून के अंदर मिक्स होते हैं और उसके अंदर की कमियों को दूर करते हैं। इस तरीके पर खाने में अल्लाह ने बेशुमार फवायद रखे हैं जो इंसान के लिए जरूरी है। जब इंसान उसको खाता है बॉडी में जाकर वो हजम होकर पूरे बदन में फैल जाते हैं, लेकिन उसमें कुछ अज्जा वो भी होते हैं जो हमारी बॉडी के लिए मुनासिब और हमारी बॉडी के लिए मुआफिक नहीं होते, अल्लाह उसे फिर जो है बाहर निकाल देते हैं, पाखाने के जरिए बाहर आ जाता है। देख रहे क्या सिस्टम है, जो जरूरत वो लग गया बॉडी में, जो गैर जरूरी अज्जा उसको निकाल डाला बाहर, खुद ब खुद निकल जाता है, जब जरूरत पड़ती है वो बाहर आ जाता है। अगर वो अंदर रह जाए तो मुसीबत है, वो अगर बाहर न निकले तो परेशानी है। अल्लाह ने ऐसा सिस्टम बनाया। अब मैं इन बेवकूफों से पूछता हूं, ये सब कुछ जो बॉडी और इसके अंदर की ये सलाहियतें, ये कुव्वतें, ये ताकतें, ये अजीब और गरीब हैरत अंगेज निजाम अल्लाह ने रखा है, क्या ये खुद ब खुद बन गया? और पूछते हो कि कहां है खुदा, तुम खुद खुदा के वजूद की दलील हो, तुम्हारी हर हर चीज खुदा के वजूद की दलील है। बहरहाल भाइयों एक बात यह थी, मैं इस टॉपिक पर और भी आगे गुफ्तगू करने वाला हूं इंशाअल्लाह, अगले हफ्ते फिर इसके ऊपर बहस की जाएगी। अल्लाह तबारक व तआला हमारे ईमानों को मजबूत बनाए, हमारे ईमानों के अंदर जीना पैदा करवाए, शुकों को शुभहात जो फैलाए जा रहे हैं और पढ़ पढ़ के लोग बेवकूफ बनते जा रहे हैं, अल्लाह उनके ईमानों की हिफाजत फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।